हेलो गाइस, आज हम लोग वापस से खेलने वाले हैं सीएस रैंक मैच। जैसे मेरे नए शॉट को आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, वैसे ही इस वीडियो को भी करो और मैं हर दिन डालूँगा वीडियोस। आज हम लोग लूनो वुल्फ खेलेंगे। लूनो वुल्फ मेरा एक दूसरा दोस्त है सेनकू, तो उसके साथ खेलेंगे। सीएस मैच गलती से Free Fire India is हम डेजर्ट ईगल के लेते हैं। हाँ, डेजर्ट ईगल ही देंगे बस। डेजर्ट ईगल इसे लगता है कि ये मेरे से ज़्यादा अच्छी तरह से खेलता है। क्या ब्रो, चलो ये खड़े शॉट पड़ेगा। हेडशॉट नहीं पड़ा यार। ले कुछ अच्छा ले, ठीक है। 590 M590 ठीक है, बस M590 चलेगा। और चढ़ गया। किधर गया? ठीक है, ये अभी खुद ही अटक खुद ही मरने वाला। ये ब्रो, शिट। ये वापस से देखो, 1 ईयर ओल्ड टैग। हार गया। अब इसको बताता हूँ।
Your mindscape is mine to reshape. तो आज का लोनोवल इतना ही था।